गुड मॉर्निंग दोस्तों। और आज का मौसम कुछ इस प्रकार से है। आज बादलों के बीच में बिल्कुल बूंदाबांदी हो रही है और बिल्कुल ही ठंडा मौसम हो गया है। ये जनवरी माह में इस बार तो बारिश ने बहुत ही कहर कर दिया है। जैसे कि जोशीमठ में आपको पता ही बहुत जीवन अस्त व्यस्त हो रखा है और यहाँ का जीवन भी आज बूंदाबांदियों के बीच में कंटिन्यू बारिश हो ही रही है। और आप देख सकते हैं आज 24 तारीख है और मौसम कुछ इस प्रकार से है। ये देखिए दोस्तों।